भाई इस बार 26 जनवरी को दिल्ली पुलिस के जवानों की स्पेशल ड्यूटी लगाई गई है पक्षियों को चिकन डालने के लिए। हाँ सही सुना आपने, क्योंकि 26 जनवरी की जो परेड होगी कर्तव्य पथ पर, वहां पर फाइटर प्लेन भी अपना जलवा दिखाएंगे। अब उनसे पक्षी टकराने का खतरा रहता है। ठीक है, तो चिकन डालेंगे दिल्ली पुलिस के जवान उन पक्षियों को, ताकि ये कौवे, चील, गिद्ध ये उस एरिया से दूर रहें और एक ही जगह बैठे रहें। तो यहाँ अपने यहाँ से भी, द्वारका से भी दो अपने भाई बंधु गए हैं इस काम के लिए। तो भाई उनकी स्पेशल ड्यूटी लगाई गई है और 1250 किलो चिकन ऑर्डर किया गया है स्पेशल इन पक्षियों के लिए 26 जनवरी की परेड के दौरान।